हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जीएम मेडिसिन नॉलेज में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं मैनकाइंड कंपनी का मैग्नाकॉफ डीएक्स सिरप। दोस्तों, आज हम इस सिरप के बारे में बात करने वाले हैं। इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ। दोस्तों, ये मैग्नाकॉफ डीएक्स जो सिरप है दोस्तों, ये कफ सिरप है। दोस्तों इसका इस्तेमाल सूखी खांसी में किया जाता है। जिनको सूखी खांसी हो जाती है और फंदे लगकर खांसी उठती है, दोस्तों सूखी खांसी में इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, इसके अलावा मस्तिष्क में खांसी के केंद्रों की गतिविधि को कम करने में काम करता है। दोस्तों, ये एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, एलर्जी हो जाती है, नाक बहने लगती है एलर्जी के कारण, आँखों से पानी आता है, छींक आती है और गले में इरिटेशन से राहत देता है। दोस्तों, गले में इन्फेक्शन हो जाता है, गले में दर्द हो जाता है, सूखी खांसी हो जाती है, छींक आती है, उसमें इसका यूज किया जाता है। दोस्तों, सूखी खांसी में ये बहुत अच्छा काम करता है, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। दोस्तों, ये खांसी के लिए आता है, खांसी में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। दोस्तों, किसी भी मेडिकल स्टोर से हम इसको आसानी से खरीद सकते हैं। दोस्तों, 64 रुपये 13 पैसे इसका प्रिंट रेट है। दोस्तों, किसी भी दवाई को लेने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी डेट को ज़रूर चेक करें। इसकी 11/2024 है। दोस्तों, दवाई को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।